राधे राधे। आप सोचते बहुत हो लेकिन क्लैरिटी नहीं आती, हर चीज एनालाइज करते हो लेकिन डिसीजन क्लियर नहीं होता। ये ओवर थिंकिंग नहीं, थर्ड आई चक्रा इम्बैलेंस है। पोजीशन क्या है? दोनों बोहों के बीच में। जब ये ब्लॉक्ड होता है हमारी लाइफ में कंफ्यूजन, ओवर थिंकिंग, डाउट्स बने रहते हैं। स्ट्रॉन्ग कैसे करें? मेडिटेशन के थ्रू। स्क्रीन टाइम को कम करें, अपने आप को जितना हो सके साइलेंट रखने की कोशिश करें। जब आप मेडिटेशन कर रहे हैं अपना सारा ध्यान थर्ड आई चक्रा पर लगाकर ओम मंत्र का उच्चारण करें। जब मन शांत होगा तभी सब दिखेगा। राधे राधे।